the length between or distance between central sorry spleen to centimeter. Okay, it is clear or not? It is clear. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, what's your observation part? What's your observation part? Observation part is when the distance between spleen to grating will be increased, then the distance between the maxima will be increased. Okay, na? When the distance between spleen to grating will be increased, then the distance between the maxima will be increased. Okay? So it is the procedure. Okay? So after that, here IT group are present, na? Only IT, IT plus CSBS. Please respond immediately. Yes, sir. CSBS also present. CSBS also. So CSBS ka mera to WhatsApp group hai idhar. Lekin jo IT jo student ho, un logo ko pehle ek WhatsApp group banao to fatafat ke liye. Kyunki hum kuch material abhi bhejenge, usko tum logo ko dekhna hai. So IT group, can you hear me? Yes, sir. Your roll number starts from in this group. In this group, your roll number starting from 1 1 2 1 2 30. तो तुम लोग को इतना बार पूछना क्यों जरूरत हो रहा है? अरे बार बार एक ही बात बार बार बोलेंगे क्या? रेस्पॉन्स करो, रेस्पॉन्स करो. सर आपका आवाज कट कट के आ रहा है, इसीलिए समझ नहीं पा रहे हैं. अरे रिली क्यों लग भाई तुम लोग है? बार बार बोलो कुछ, रेस्पॉन्स करो. हाँ तो वो पहले व्हाट्सएप ग्रुप बनाओ. रोल नंबर 1 2 32 इंक्लूडिंग मी. प्लीज तुम लोग व्हाट्सएप ग्रुप बनाओ. और सीएसबीएस में कितना स्टूडेंट हो? हाउ मेनी स्टूडेंट? 19 स्टूडेंट. How many students are present in this class? How many students? 8, sir. Only 8. Why not rest of the student? So because you deleted the link, so everybody thought that that link was not for us. No. Yes, sir. Shulanku sir has deleted the link in our official group. Okay, so please. So पहले CSBS में हम एक लिंक भेजते हैं ना, तुम लोग फॉलो करो. हाँ अच्छा, PH191 प्लीज नेम द डिपार्टमेंट एज वेल एज ऑल्सो योर बैच IT F1 या F2. ओके please change the name please.
I think already you have get. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay, so actually at first you follow the some important Viva question for BTech first year. That part, please open that part. So Hoimanti Sadhu, you are from CSBS? Yes, sir. Okay, so what is the first question? Hoimanti Sadhu? What are characteristics of laser radiation? So did that part, first part, laser radiation have laser radiation have high intensity, high coherence, high monochromatic, high directionality with less divergence. Okay, so this is most important question from laser experiment. So first question, what are the characteristics of laser radiation? Answer is there are four properties, important properties. First one, high intensity. Second one, high coherence. Third one, highly monochromatic. And fourth one, highly directionality with less divergence. So actually, Nandini Pal, from which department you are? IT or CSBS? IT. So what do you mean by high coherence? Nandini? Nandini? Can you hear me or not? Nandini Pal? Yes, sir. So what do you mean by coherence? Please response na. What do you mean by coherence? Anyone? Pranay Gupta? Anyasa, please? You're perfectly coherent. The coherence means what? So being in same constant, in same phase. Same phase which, and same waveform. Which one? Which consistent. One same phase? Which one same phase and which one same phase? What, sir? Which one same phase? Me or you? Sir, the. Which one same phase? The waves. So the waves. Waves. Sir. Yeah. So please mention, na. Sorry, sir. That's so. The waves must be in waves. Same phase. Or same frequency. Same frequency. Yes, sir. So coherence means same frequency. Okay. So it is goes to Suchismita Dhar. Which department you are? Sir, Sushmita. Okay, Sushmita, not Suchismita. Okay. So which department you are? Sir, CSBS. CSBS. So what do you mean by highly monochromatic? Please response, Sushmita. What do you mean by? So that having only one color or frequency and wavelength. Good, very good. Okay, so what are the four important characteristics of laser light? Satyam?
So as mentioned, sir, it should be it has high intensity, high coherence, highly monochromatic, high directionality, and less divergence. Okay, good. Then it goes to Joy Chakraborty. Which department you are? Sir, IT. IT department. You have not mentioned your phone number yet. no, sir. Okay, for next date, all of you join with your roll number, na? Okay, sir. Okay. So, Joy, your question is that what is diffraction? What is diffraction? Joy. Yes, sir. Please, what is diffraction? Sir, beam of light that spreads. Please open the important Baiwa question, na? At first, please open it. In your WhatsApp group, name as some important Baiwa question. Please open it. So bending of light and it's enter into the region of geometrical shadow of an object is called diffraction. Again, read that part, please. Bending of light and it's enter into the region of geometrical shadow of an object is called diffraction. Diffraction. Okay, that means bending of light and it's enter into the region of geometrical shadow of an object is called diffraction. Yes. So what type of diffraction are there, Joy? Sir, diffraction of laser light. No. How many types of diffraction are there? Third number question. Answer. Fresnel's diffraction and Fraunhofer diffraction. Okay. And it goes to Arijit. Arijit Banerjee? Yes, sir. Which department you are? Sir, IT. IT. So you go to the question number 7, please. Yes, sir. Basically, all of you go to the question number 7. All of you, please go to the question number 7 and read that part. What is the question? What is it? What is the diffraction grating? To read it. It is a plain glass plate on which numbers of opaque lines, that is equidistant parallel lines, are drawn with the help of diamond point. The distance between two successive opaque lines act as a slit whose width will be comparable with wavelength of incident light. Thus, when light falls on a grating, it undergoes diffraction. The modern commercial form of grating contains about 100 to 600 lines per millimeter. Okay. So at first, grating is nothing on a plain glass plate. What is diffraction? What is grating? It is a plain glass plate. So basically on the glass plate, with the help of diamond point, we draw some equidistant parallel line. So with the help of diamond point, we draw some equidistant parallel line. And the parallel line acting as a opaque space, and the distance between two opaque space is known as transparent space. So which one transparent space? Arijit? Yes, sir. Which one transparent?
the distance between two consecutive parallel lines is known as transparent space. It is clear? Okay, sir. Is it? Yes, sir. So you can tell me which one is the transparent space? The distance between the two equidistant parallel lines is known as transparent space. Okay. Pranay Gupta. Which one transparent space? Pranay, please answer me. Anessa? Yes, sir. Which one? Transparent space? So the distance between the two consecutive parallel lines are called transparent space. And which one, opaque space? Don't remember, sir. The parallel line itself is acting as the opaque space. Thank you, sir. The parallel line itself acting as a opaque space, and the distance between two consecutive parallel lines is transparent space. It is clear, Anesha? Clear, sir. Okay. Then it goes to Arup Kumar Singh, roll number 13. I think it is IT, na? Arup Kumar? No, sir, CSBS. CSBS. Okay. So mention your yes, department also. Actually, you also already mentioned, na? Yes, sir. Yes, sir. Also, already mentioned. Okay. So actually, which one transparent and which are opaque space? Yes, sir. Which one transparent and which one opaque space in case of diffraction grating? Distance between two consecutive equidistant parallel lines. That is, it is open space. Good. And transparent? Yes, and transparent? This is opaque, yeah, transparent. Parallel lines itself. Take me. It is transparent, yeah, yes, opaque. That distance between two consecutive parallel lines is known as? Opaque space. Not, it is not the opaque yes. space. This is the transparent. Yes, sir. That distance between two consecutive parallel lines is known as transparent. Transparence. And the parallel line itself is itself opaque. Yes, is sir. Clear or not? Okay. Yes, sir, clear. Okay. Then it goes to Abhishek Chaudhuri. Abhishek Chaudhuri. Yes, sir. Which one transparent and which one opaque space in case of diffraction grating? So distance between two consecutive lines is transparent space. A parallel line itself is an opaque space. Oh, okay. Very good. Anish? Yes, sir. So which one transparent and opaque? So the ruling equidistant, not the parallel lines themselves, but the distance between the parallel lines are the transparent spaces, whereas the parallel lines themselves are the opaque spaces. I not get your answer, please. Anish, yes. I can get this answer, please. Please again repeat. So the distance between the parallel lines is the transparent space and the parallel lines themselves are the opaque space. Okay. So actually the combination on opaque and transparent is known as grating element. The distance, matlab ye dono ko sum karna padega. Kisko sum karna padega? The distance of opaque and the distance
of transparent equal to grating element. So what is grating element? The width of transparent space plus width of opaque space is known as grating element. It is clear or not? It is clear? Yes, sir. Okay. Yes, sir. So what is grating element? Anyone can respond? What is grating element? Can I say? Plus width of opaque space. Is known as grating element. Another name of grating element is width of the slit. Another name of the grating element is width of the slit or pitch of the grating. So what is the another name of pitch? What is the another name of pitch? Please, anyone? Haimanti? Yes, sir. What is the another name of pitch? Grating element. Or another name? Or? Width of the slit. Width of the slit. That means grating element, width of the slit, or pitch of the grating, all are same. Only the name will be different, but basically three are same. Okay. So in modern commercial form of grating, how many points are there? Please read the question number 7, lower part. In modern commercial form of grating, how many lines are drawn? 100 to 600 lines per millimeter. Per millimeter. But 1 millimeter contains 100 to 600 lines. Acha, Sumit. Yes, sir. Actually, what do you mean by 1 millimeter distance? What do you mean by 1 millimeter distance? Sir, 100 lines? No. Actually, what do you mean by 1 millimeter distance? 1 millimeter matlab tum kya samajh sakte ho? Agar bole the length of the line is 1 millimeter, iska matlab kya hai? बोलो, दिस इज अ सिंपल आंसर ना. 1 millimeter मतलब क्या है आयुष? 1/10 of centimeter. 1/10 of 1 centimeter. तुम लोगों सबका पास तो स्केल है ना, छोटा वाला तो स्केल है ही है सबका पास. तो 1 centimeter का अंदर कितना डिवीजन होता है बताओ तो, नॉर्मल स्केल में इन 10 डिवीजन. So, उनमें से अगर एक एक डिवीजन का बात बोले, that distance is 1 mm. Okay ना? So, 1 millimeter distance is huge, large or huge, small? Small, sir. Small distance, okay. So, in the small distance, in the 1 millimeter, actually 100 to 600 lines are drawn. तो अगर सुमित सुन रहे हो ना? जी सर. अगर तुमको हम बोले जो 1 millimeter के अंदर एक लाइन ड्रॉ करो, ऐसे 100 लाइन, तुम कितना लाइन ड्रॉ कर पाओगे बताओ तो? कैन यू इमेजिन दैट पोर्शन? 1 millimeter में कितना लाइन तुम खुद से ड्रॉ कर सकते हो उसका अंदर बोले? सुमित, सुमित शायद कोशिश कर रहा है.
सर ने बोले 1 मिलीमीटर के अंदर हम ड्रॉ करने चल जा रहे हैं, बाद में सर को बोलेंगे। अन्यथा हार्डली सर वन, हार्डली वन। अगर तुम हमको पूछोगे, हम अगर तुम हमको पूछोगे ना तो सर आप कितना लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, तो हम बोलेंगे एक भी नहीं, क्योंकि हम लाइन लाइन ड्रॉ करेंगे तो वो दोनों का साथ ओवरलैप हो जाएगा। हाँ सर, ओवरलैप हो जाएगा। तो अच्छा आयुष अग्रवाल को पूछते, आयुष सर आयुष, अरे बाप, वेरी ग्रेट जॉब, 1 मिलीमीटर के अंदर दो लाइन तुम बना दोगे, वेरी गुड। और हेमंती, यस सर, कितना लाइन बनाओगे 1 मिलीमीटर के अंदर? एक भी नहीं होगा। एक भी नहीं होगा, वो तुम मेरा जैसे हो गए हो। अच्छा जॉय, जॉय चक्रवर्ती, यस सर, कटा लाइन खाना तो पाबी 1 मिलीमीटर मध्य सर? কটা পারবি তো? 1 মিলিমিটার বলে দিলাম তো, 1/10 অফ 1 সেমিমিটার, যেটা স্কেলে একটা বলে যে কোনো একটা দাগ 1 সেমিমিটারের মধ্যে একটা দাগকে 1 মিলিমিটার বলবো। হুম, তো কটা দাগ বানাতে পারবি? আচ্ছা ম্যাক্স 1, ম্যাক্স 1, বাহ। আচ্ছা নন্দিনী, নন্দিনী পাল, यस স্যার, आप नंदिनी पाल को सुनाई दे रहा है, जब एक अच्छा क्वेश्चन पूछ रहे थे तब उसको सुनाई नहीं दे रहा, बहुत चालाक समझते हो ना नंदिनी? नंदिनी आपने आपको बहुत चालाक समझते हैं, बोला सर तभी तो आप बोले थे ना। हाँ तब भी आप बोले, अब सब एब्सेंट हो जाएगा, जिसको जिसको हम पूछ रहे हैं वो सब हम नोट डाउन कर रहे हैं, जिसका पास से आंसर आएगा वही उसी का अटेंडेंस मिलेगा, अदरवाइज नॉट। यहाँ पर 34 दिख रहा है, मेरा काउंटिंग आप ओनली 7 हो रहा है जिसका हम क्वेश्चन पूछे, ठीक है ना? तो भाई जिसका पास से जवाब नहीं मिलेगा देन एंड देयर वो एब्सेंट हो जाओगे। साहब नंदिनी पाल बताओ, नंदिनी, यस सर, देखो इसको आप सुनाई दे रहा है, अब पहले उसको कितना बार बोले उसको सुनाई नहीं देता है, अब बताओ 1 मिलीमीटर में तुम कितना लाइन बना सकते हो नंदिनी? हाउ मेनी लाइन्स आर ड्रॉन विद इन 1 mm? से एक भी नहीं, एक भी नहीं, ओके। देन शिल्पा, शिल्पा प्रसाद, यस सर, हाउ मेनी लाइन्स आर ड्रॉन इन 1 मिलीमीटर? सर एक भी नहीं, एक भी नहीं। अच्छा उदयन, उदयन चौधरी, यस सर, हाउ मेनी लाइन आर ड्रॉन इन 1 mm फ्रॉम योर साइड? सर एक भी नहीं कर पाएंगे, एक भी नहीं कर पाओगे। अमन्ना, यस सर, हाउ मेनी लाइन आर ड्रॉन इन 1 मिलीमीटर फ्रॉम योर साइड? सर एक भी नहीं, एक भी नहीं, मतलब कोशिश ही नहीं करोगे सर, है ना? बोलो सर, सोच रही हो सर ये तो पेंसिल के ऊपर डिपेंड करेगा ना सर, किस मतलब किस पॉइंट पे मेरा जा रहा है? हां तो इसीलिए तो बोलो फ्रॉम योर साइड छील के करना पड़ना पड़ेगा, उससे तो दो हो जाएगा सर, सर दो तीन हो जाएगा सर, 1 मिलीमीटर 0.5 mm का जो पेंसिल आता है सर। अच्छा ठीक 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 है, 2 3 4 अच्छा ठीक है, 2 3 4 हो जाएगा, हमसे एक भी नहीं होगा, जो भी होगा, लेकिन मॉडर्न कमर्शियल में कितना बोला गया है उसको देखो तो 1 मिलीमीटर का अंदर 100 to 600 सर। आप बताओ ये पॉसिबल है? ये तो सर पॉसिबल सर लिखा है तो मतलब हो सकता है, हम लोग से पॉसिबल तो नहीं है सर, ना, हम लोग नहीं किया सर, हम लोग तो 2 3 4 का बारे में बोल रहे हैं। यस सर, तो यहाँ पर कितना लिखा हुआ है 100 to 600 लाइन्स, ओके ना? That's yes, why it is known as grating. ठीक है ना? तो grating में क्या होता है? Grating में with the help of the diamond point, some equidistant parallel lines are drawn. वो parallel line itself क्या बोलते हैं? Opaque. और the distance between two parallel lines is known as transparent. और transparent and opaque जो total width उसको हम बोलते हैं grating element. और pitch
और क्या बोलते हैं, थर्ड नाम बताओ, बताओ थर्ड नाम। हम बोले गेटिंग एलिमेंट और पिच ऑफ द गेटिंग, एंड व्हाट इज द थर्ड नेम? Width of the slit. So basically, diffraction का जो main condition है, width of the slit is comparable to the wavelength of the incident light. समझ में आ रहा है ना? Diffraction के ही है main condition. Width of the slit is comparable to the wavelength of the incident light. जब ये कंडीशन होगा तभी जाके डिफ्रैक्शन मेथड हो सकता है, अदरवाइज नॉट। दैट मींस ये डिस्टेंस बहुत ही छोटा है और ये डिस्टेंस किसका साथ कंपेरेबल होना चाहिए, बोलो, वेवलेंथ ऑफ द इंसिडेंट लाइट। वेवलेंथ ऑफ द इंसिडेंट लाइट, तो बेसिकली वेवलेंथ ऑफ इंसिडेंट लाइट बेसिकली नैनोमीटर में यूज करते हैं, आइदर नैनोमीटर या तो एंगस्ट्रॉम, मतलब बहुत छोटा होता है बेसिकली। वेवलेंथ ऑफ द लाइट इज वेरी स्मॉल, और उसका साथ अगर विड्थ ऑफ द स्लिट कंपेरेबल होगा तभी जाके डिफ्रैक्शन पैटर्न होगा, ओके ना? और अगर विड्थ ऑफ द स्लिट वेवलेंथ का हिसाब से थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा तो तब वहां पर डिफ्रैक्शन फेनोमेनन नहीं होगा। सो मॉडर्न कमर्शियल में एक मिलीमीटर में हम 100 to 600 लाइंस पर मिलीमीटर में क्रिएट कर सकते हैं। सो इट इज पॉसिबल बट नॉट बाय द ह्यूमन मेड, इट इज मेड ऑफ द विद द हेल्प ऑफ द डायमंड पॉइंट, ओके? सो इन्फॉर्मेशन हम लोग लैब में जो यूज करेंगे, डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग जो यूज करेंगे उसमें हम लोग यूज करेंगे 100 लाइंस पर एमएम। कितना यूज करेंगे, कितने लाइंस वाला? 100 लाइंस पर मिलीमीटर, मतलब एक मिलीमीटर में 100 लाइंस। अब तुम लोग कैलकुलेशन करके बताओगे हमको जो भाई, तब 1 नैनोमीटर में कितना लाइन हो सकता है? अगर 1 मिलीमीटर में हम बोले 100 लाइन्स आर देयर, तो तुम लोग बोल सकते हो 1 नैनोमीटर में तब कितना लाइन होगा? अन्यशा यस सर, हैव टू कैलकुलेट नाउ। एक्चुअली व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन मीटर एंड नैनोमीटर? Sir, maybe 1 meter equals to 10 to the power 9 nanometer. Maybe, sir. I may be wrong. Minus 9, sir. Minus actually, 6. 1 meter equal to? 1 meter. 1 meter equal to? 10 to the power 9 nanometer. 10 to the power 9 nanometer. This is the answer. So, 1 meter equal to 10 to the power 9 nanometer. Humko finally, ye nanometer mein find out karna hai. और ये बताओ तो अमन्ना कैन यू हियर मी? अमन्ना परवीन यस सर, यू टेल मी व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन मीटर एंड एमएम? मीटर का साथ एमएम का क्या रिलेशन है? मिलीमीटर, मीटर और मिलीमीटर में रिलेशन क्या, बताओ? ये तो क्लास 2 और 3 का आंसर है। मीटर इक्वल टू मिलीमीटर? मीटर इक्वल टू मिलीमीटर ना, मतलब आप मीटर इक्वल टू मिलीमीटर पूछ रहे हैं? हम मीटर इक्वल टू मिलीमीटर नहीं पूछ रहे बेटा, हम पूछ रहे हैं मिलीमीटर और मीटर में क्या रिलेशन है। 10 to the power 3 क्या मिलीमीटर? 10 to the power 3 millimeter में 1 meter होगा, sure ना? Yes sir. Sure बोल रहे हो? अभिषेक,
अभिषेक यस सर व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन मीटर एंड मिलीमीटर सर इट इज 1/10 ऑफ द मीटर क्या पूछ रहे हैं क्या जवाब दे रहे हो किस ख्याल में हो है? सर 1 meter इक्वल्स टू 1000 तुम किस ख्याल में हो है? क्या YouTube पे कुछ वीडियो देख रहे हो क्या है नहीं सर सर 1 millimeter इक्वल्स टू 10^-3 meter 1 millimeter इक्वल टू 10^-3 millimeter 3 meter मीटर मीटर हाँ अच्छा फिर से बताओ सर 1 millimeter इक्वल्स टू 10^-3 meter ओके सनु सनु कुमार यस सर व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन मीटर एंड नैनोमीटर सर 1 meter इज इक्वल्स टू 10^3 nanometer 10^3 nanometer यस हमको का जेल में डालोगे का है इस तरह से जवाब दोगे तुम लोग का इरादा का है सर को जेल भेजे सर हम लोग को यही सिखाता है हैं क्या बोल रहे हो सनु जी यू आर द इंजीनियरिंग स्टूडेंट अब तुम इस तरह से जवाब दे रहे हो तुम पढ़ाई करते हो ना या दूसरा कुछ करते हो सनु यस सर तुम सिर्फ पढ़ाई करते हो या दूसरा कुछ करते हो सिर्फ पढ़ाई करते हैं दूसरा कुछ नहीं है हमको तो लग रहा है तुम दूसरा कुछ भी करते हो अनाप शनाप जो बोल रहे हो ना उदयन यस सर यस सर हेलो Hello. What is the relation between meter and nanometer? Sir, 1 meter equals to 10^-5 minus nanometer. क्या बोल रहे हो 1 meter equal to 10^5 nanometer 10^5 nanometer 9 9 minus 9 भाई तुम लोगों को लगता है ना sorry sir 9 9 9 9 9 तुम लोग लगते फिर से 1 से पढ़ना पड़ेगा बेकार में फर्स्ट ईयर में एडमिशन ओह हेलो यस सर सो बेसिकली व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन मीटर एंड नैनोमीटर इट इज 1 मीटर इक्वल टू 10^-9 10^-9 नहीं 10^9 ओनली 9 अच्छा एक चीज बोल देते तुम लोग अच्छा तरह से सुन लो जो बेसिकली बड़ा होता है बड़ा से छोटा दिखाने के लिए वो पावर ज्यादा होता है ये एक्चुअली याद रखो अगर किसी बड़ा यूनिट को हम छोटा यूनिट में चेंज करेंगे तो वो जाके बड़ा हो जाता है और जब छोटा यूनिट को बड़ा दिखाएंगे तो यूनिट वो छोटा हो जाता है सो कौन सा बड़ा है मीटर या NM मीटर बड़ा है मीटर बड़ा है तो सो मीटर जब नैनोमीटर में जाएगा जब छोटा में जाएगा तो वो उसका वैल्यू इंक्रीज हो जाएगा सिंपली सो 1 meter इक्वल टू हो जाएगा 10^9 nanometer लेकिन अगर हम बात बोले 1 nanometer में कितने मीटर होता है तो -9 लग जाएगा हाँ ये हमेशा याद रखोगे
सो पहले हम बोल रहे थे यस सत्यम सर आज हम लोग कुछ नया सीखे हैं नया सीखे हो वाह वेरी गुड वेरी गुड मतलब इससे पहले नहीं जानते हो ये वाला सर सब जानते थे सर सब जानते हैं तो सर फर्स्ट सेमेस्टर में रिवीजन हो गया हां सर रिवीजन हो गया अच्छा गुड लेकिन भाईवा में इस तरह से बोलोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा भाईवा में इस तरह से जवाब दोगे ना तो फाइनल आंसर जो पहले बोलोगे वही हम काउंट करेंगे सो देखो और एक बार पूछते हैं देखे कौन बोलते ठीक ठाक इट गोज टू अरिजीत अरिजीत बंदोपाध्याय यस सर व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन मीटर एंड नैनोमीटर जल्दी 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 बोलो सर मीटर एंड नैनोमीटर सर 1 meter इज इक्वल टू 10^-3 meter देखो देखो ना एग्जांपल मिल गया तो सत्तम हाँ सर हाँ देखो हमको पता ही है देखो और एक दूसरे को पूछेंगे तुम सिर्फ काउंट करते जाओ निधि मिस निधि निधि यस सर हाँ अब तुम बताओ अब तुम बताओ 1 nanometer इक्वल टू कितने मीटर होता है सर क्या हेलो बोले 1 nanometer में कितना मीटर होता है सर one nanometer इक्वल्स टू 1 × 10^-9 meter वाह गुड राजदीप यस सर 1 nanometer इक्वल टू समथिंग एंगस्ट्रॉम सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द समथिंग राजदीप यस सर कैलकुलेटिंग कैलकुलेटिंग अरे बाप रे 10 एंगस्ट्रॉम क्या बोले 10 क्या 10 एंगस्ट्रॉम 10 एंगस्ट्रॉम व्हाई इट इज 10 एंगस्ट्रॉम बिकॉज़ नैनोमीटर से एंगस्ट्रॉम क्या हो जाता है छोटा यूनिट तो बड़ा यूनिट को जब छोटा दिखाएंगे तो वो बड़ा होगा तो मीटर और नैनोमीटर में मतलब नैनोमीटर और एंगस्ट्रॉम में 10 का रिलेशन है तो 1 nanometer इक्वल टू 10 एंगस्ट्रॉम एंड 1 angstrom इक्वल टू कितना होगा नैनोमीटर नैनोमीटर 0.1 ओके सो एक्चुअली हम लोग लैब में जो ग्रेटिंग यूज करेंगे उसका इंफॉर्मेशन क्या बताए 1 millimeter में कितना लाइंस बोले 100 lines तो हम चाहते हैं उसमें 1 nanometer में कितना लाइंस हो रहा है उसको कन्वर्ट करके देखो तो कितना हो रहा है इफ 1 millimeter contains 100 lines देन 1 nanometer में कितना लाइन है प्लीज फाइंड इट क्विक 10^-4 10^-4 नो सर इट इज रॉन्ग सर 10^4 10^-5 सर 10^4 -4 अच्छा चलो वोटिंग लेते हैं अन्यसा क्या बोल रहे हो सर मी हां सर 10^-6 आई मे बी रॉन्ग सर 10^-6 एनीवन आई मे बी रॉन्ग सर सर 10^4 -4 चलो ये सत्यम का साथ ही जा रहा है 10^4 होगा ठीक से कैलकुलेट करो देखो
अच्छा चलो हम थोड़ा सा हेल्प कर देते हैं, आप बताओ तो पहले जैसे जैसे बोल रहे उस तरह से बोलते जाओ। हम अगर बोले 1 मिलीमीटर में 100 लाइन है तो बताओ तो 1 मीटर में सॉरी 1 मिलीमीटर में अगर 100 लाइन्स है तो हम बोल सकते हैं 100 लाइन्स का जो गैप है वो कितना है, बताओ 100 लाइन्स का बीच गैप, एक लाइन का बीच गैप 1/100। 1/100 मीन्स 10^-2। अच्छा 10^-2 हम गलत बोले सर, क्यों हमका सर लग रहा है। अच्छा चलो कैलकुलेशन बोलेंगे क्या हो रहा है। नहीं सर तुम ठीक ही बोल रहे हो, कोई गलत नहीं है, तुम सही बोल रहे थे। फिर से और एक बार बोल रहे हैं, 10^-4 तो सही है। कौन सा 10^-4 -4 yes. नहीं है सर, हम बोल रहे हैं देखो ना, चलो कैलकुलेशन कर रहा है तो अगर तुम बताओ 10^-2 बोलो 10^-2 का यूनिट 2 मिलीमीटर मिलीमीटर इट चेंज इन टू मीटर प्लीज 10^-2 मिलीमीटर चेंज इन टू मीटर। अभी क्या बताए, जो छोटा से बड़ा होगा तो क्या होगा उस तरह से सोचो, देखो अभी मिल जाएगा आंसर। टेन टू द पावर माइनस फाइव मीटर और 10^-5 मीटर चेंज इन टू nm, दैट मीन्स नैनोमीटर, प्लीज चेंज 10^4 सबको चॉकलेट गिफ्ट करोगे, सत्यम ने राइट बोले, सत्यम भाग गया, चॉकलेट लेके भाग गया, ठीक है छोड़ो। तो चलो हमको हम लोगों को मिल गया है जो पिच विड्थ ऑफ द स्लिट और पिच ऑफ द ग्रेटिंग, वैल्यू कितना मिला है अभी बोले, वैल्यू बताओ अभी तो बोले 10^4 नैनोमीटर। हाँ 10^4 नैनोमीटर। तो एनीवन कैन एक्सप्लेन हाउ टू गेट 10^4 नैनोमीटर इफ 100 लाइंस मिलीमीटर लाइन आर ड्रॉन। Unless it is explained by you. So I will try. So it is okay. Distance between the two lines. Then. And so between the. Basically, 100 lines equal to 1 mm. So 1 millimeter. Then and between line? The two small lines, between the two small lines, the distance is 10^4 nanometer. I was trying to say in that. No, okay, this is right, but what is the actual procedure? Oh, it's a procedure. So first we have to calculate 1 millimeter equals to 10 lines. 1 millimeter equal to 100 lines. Equals to 100 lines, so it's 100 lines. That means 1 line equals to 1/100 millimeter. Okay. Yeah, it means 10^-2 millimeter. Equals to then we have to convert it from meter millimeter to meter, that is 10^-5 meter. Okay, then meter to nanometer, which is into 10^9 nanometer. Then okay. -5 + +10 equals to 10^4 nanometer. Okay, this is called width of the slit or pitch of the grating or grating element or grating element, width of the slit. ये सब हमको स्मॉल डी से डिनोट करना है, किससे डिनोट करना है, स्मॉल डी इक्वल टू योर पिच ऑफ द ग्रेटिंग और विड्थ ऑफ द स्लिट। तो और एक बार हम स्क्रीन को शेयर कर रहे हैं, उस स्क्रीन को ऑब्जर्व करोगे
Show this PPT or not? Visible, sir. Visible. Okay. So this table, this is main experimental observation table. So in the first column, there is number of observation. So actually, how many observations are there? Is anyone? There are three observations. First time, the distance between screen grating is 15. Second time, the distance between screen to grating is 20. And third time, it is 25 centimeter. तो बताओ तो ये जो हम डिस्टेंस का बात बोले ये कहां पर हम लिखेंगे ये 20 15 20 और 25 डी में वेरी गुड तो ये जो जहां पर हम दिखा रहे हैं पहले यहां पर लिखेंगे 15 देन जहां पर 2 वहां पर जो स्क्रीन ऑफ ग्रेटिंग कैपिटल डी उसका लिखेंगे 20 और लास्ट में जहां पर 3 उसमें कैपिटल डी हो जाएगा 25 अब बताओ लेफ्ट साइड फर्स्ट ऑर्डर के लिए एक्स एंड एल वैल्यू कितना होगा रीडिंग दिए 3 राइट साइड 3 एवरेज अच्छा बताओ तो एवरेज फॉर्मूला सही है तुम लोग देख के बताओ एवरेज क्या सही है अच्छा फॉर्मूला बोले फॉर्मूला यहां से फॉर्मूला सही है तो बताओ तो व्हाट डू यू मीन बाय एक्स एंड एल लेफ्ट साइड सेंट्रल मैक्सिमा टू फर्स्ट ऑर्डर लेफ्ट ओके ना एंड एक्स एंड आर फ्रॉम सेंट्रल टू फर्स्ट ऑर्डर राइट राइट ओके तो व्हेन द डिस्टेंस इज 15 फर्स्ट ऑर्डर के लिए 3 सेकंड ऑर्डर के लिए 3 एवरेज इज आल्सो 3 3 सेकंड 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 ऑर्डर लेफ्ट 7 एंड Right 7 and the average is also 7. Third? 10.5. 10.5 and also average is 10.5. It is only for that 15 centimeter, na? Yes. Okay. So in this way, you write the value for the 15, 20 centimeter and 25 centimeter. Okay? It is clear or not? Or any doubt up to this? Okay, sir, clear. It is clear. Yes, sir. Okay. Then next column, मतलब distance of screen from grating का बाद जो कॉलम है वो क्या है बताओ वो क्या है ये टर्म क्या है थीटा एन थीटा एन अच्छा एन स्मॉल एन का मतलब क्या बताओ तो व्हाट डू यू मीन बाय स्मॉल एन है ऑर्डर नंबर मतलब फर्स्ट ऑर्डर हो रहा है क्या सेकंड ऑर्डर हो रहा है या थर्ड ऑर्डर हो रहा है ये ऑर्डर मेंशन कर रहा है हम बोलो ना सेंट्रल मैक्सिमा टू फर्स्ट ऑर्डर लेफ्ट सेंट्रल मैक्सिमा टू फर्स्ट ऑर्डर राइट सेंट्रल मैक्सिमा टू सेकंड ऑर्डर लेफ्ट एंड सेंट्रल मैक्सिमा टू सेकंड ऑर्डर राइट सो व्हाट इज स्मॉल एन हियर व्हाट इज स्मॉल एन ऑर्डर नंबर सर ऑर्डर नंबर ओके सो थीटा एन इक्वल टू फार्मूला है टैन इनवर्स एक्स एन एल प्लस एक्स एन आर बाई टू डी ये सही है ये सही है जो गलत है उससे पहले थोड़ा ऊपर में जाओ ये डायग्राम में जाओ जो डायग्राम मेंशन किया हुआ है उसमें जाओ अब ये जो रेड वाला डायग्राम बताए थीटा थीटा का साथ जो एक्चुअली टैन थीटा बराबर क्या होता है व्हाट डू मीन बाय टैन थीटा फॉर्मूला क्या है परपेंडिकुलर बाय बेस बेस तो परपेंडिकुलर बाय बेस व्हिच वन परपेंडिकुलर हियर एक्चुअली डॉट्स ऑफ द स्क्रीन देख रहे हो ना डॉट ऑफ द स्क्रीन देख रहे हो तुम लोग जहां पर हम इसको डॉट्स ऑन स्क्रीन ये देख रहे हो Yes, sir. Yes, sir. अच्छा और उसका नीचे क्या लिखा हुआ है फर्स्ट ऑर्डर
नो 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 डॉट्स ऑन स्क्रीन के नीचे बोले क्या लिखा हुआ है R1 और उसका ऊपर में क्या है L1 सो बेसिकली डॉट्स ऑफ द स्क्रीन को अगर हम ओ पकड़ ले ओ मतलब यहाँ पर है सेंट्रल मैक्सिमा तुम लोग को बोली दिए जो स्केल का जो जीरो होता है जीरो जहां पर होता है वहां पर कौन सा स्पॉट होता है सेंट्रल मैक्सिमा है कि नहीं तो सेंट्रल मैक्सिमा क्यों सेंट्रल मैक्सिमा क्यों बोलते हैं क्योंकि वहां पर इंटेंसिटी सबसे ज्यादा होता है उसका बाद ये भी बोले जब हम जितना लेफ्ट और राइट में जाएंगे इंटेंसिटी ग्रेजुअली डिक्रीज हो जाएगा सो डॉट्स ऑन स्क्रीन जहां पर लिखा हुआ है वहां पर कौन सा मैक्सिमा होगा बोलो बोलो वहां पर कौन सा मैक्सिमा होगा डॉट्स ऑन स्क्रीन जहां पर है प्लीज रेस्पॉन्स प्लीज एनी वन रेस्पॉन्स सेंट्रल मैक्सिमा सेंट्रल मैक्सिमा डॉट्स ऑन स्क्रीन पे सेंट्रल मैक्सिमा L1 पे फर्स्ट ऑर्डर लेफ्ट फर्स्ट ऑर्डर लेफ्ट R1 पे फर्स्ट ऑर्डर राइट लेकिन हम जब राइट एंगल ट्रायंगल चूज करेंगे आइदर वो एक्चुअली नाम क्या हो जाएगा बताओ एक नाम दे दो तो उसका ये डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग में क्या नाम दोगे मान लो P दो दो P और डॉट्स ऑफ द स्क्रीन को क्या बोले नाम देने के लिए ओ सो ट्रायंगल का नाम हो जाए POR1 हो जाएगा सोचो पहले देखो डायग्राम बनाने का कोशिश करो डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग जहां पर है वहां पर लिखो कैपिटल P डॉट्स ऑन द स्क्रीन वहां पर कैपिटल O लिखो और O से R1 को जोड़ो तो व्हाट इज द नेम ऑफ द ट्रायंगल OPR1 तो वो एक राइट एंगल ट्रायंगल होगा OPR1 होगा सर कौन सा 90 डिग्री बताओ तो सर 90 डिग्री हो जाएगा सेंट्रल मैक्सिमम मतलब जीरो पे ना मतलब अभी जो 90 डिग्री जो होगा उसका एंगल का नाम क्या होगा POR1 ओके तो उसमें बेस कौन सा हो जाएगा OR1 है कि नहीं श्योर ना श्योर सर तो tan थीटा इक्वल टू क्या होगा बताओ तो फॉर्मूला करके tan थीटा इक्वल टू क्या होना चाहिए OR1/OP OR1/OP वेरी गुड OR1/OP तो OP क्या होता है बताओ तो कैपिटल D देखो है ना डिस्टेंस बिटवीन स्क्रीन टू गेटिंग हो रहा है कि देखो देखो हो रहा है कि नहीं हो रहा है अरे जवाब दो तब ना हम समझ पाएंगे जे तुम लोग ठीक से समझो सो बताओ पहले एक मिनट जैसे जैसे बोल रहे हैं व्हाट इज द नेम ऑफ द ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल का नाम बताओ OPR1 अच्छा बात है OPR1 में बेस कौन सा है बेस ओपी बेस इज द ओपी एंड परपेंडिकुलर कौन सा है OR1 ओके अब tan थीटा इक्वल टू क्या होगा बताओ OR1/OP अच्छा OR1 बराबर हम लिख सकते हैं ऐसे बेसिकली L1R1/2 OR1 को हम बोल सकते हैं L1R1/2 बोल सकते हैं टू से डिवाइड करेंगे तो हमको वो मिल जाएगा OR1 और ओपी का वैल्यू कितना है ओपी का वैल्यू डी
सो tan थीटा इक्वल टू कितना वैल्यू आ रहा है बताओ l1 r1 by 2d l1 r1 by 2d वेरी गुड तो अब तुम लोग वो टेबल को देखो देखो तो वो सही है अब tan थीटा इक्वल टू अगर हम लिखे बेसिकली x n l डायग्राम से कौन सा बताओ तो एकदम आराम से बताओ जे x n l वो डायग्राम उसका नाम क्या होगा x n l अगर डायग्राम का नाम बताए उसका क्या होगा x n o वेरी गुड o l 1 गुड x n r का क्या नाम होगा बताओ o r 1 o r 1 वेरी गुड और ये दोनों का जो 2 से डिवाइड कर रहे तभी हमको मिलेगा l1 सॉरी or1 ol1 plus or1 को 2 से डिवाइडेड करने का बाद ही हमको मिलेगा or1 और नीचे तो d तो है और tan थीटा अगर वो वैल्यू होगा तो थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा tan इनवर्स समझ में आ रहा है या कोई डाउट है तो हमको बोलो डायग्राम को देखो और वो समझो अगर समझ में नहीं आए फिर हमको पूछो आप जल्दी बताओगे टाइम खत्म होते जा रहा है No problem ना तो not now so please explain the why theta 1 equal to this theta n equal to वो जो formula उसका थोड़ा सा explanation करो क्यों है वो सब मैं बंगाली में बोलूं आराम से তারপরে ও তারপর নিচের টাকে মানে আর ওয়ান টাকে দেব আর ওটা আর ওয়ানই থাক হ্যাঁ ওটাকে থাকবে পি ডিফ্র্যাকশন গ্রেটিং থাকে ওকে ওকে হলো ডিএস সেই ক্ষেত্রে l1 আর r1 এর মধ্যে ডিসটেন্সটা হচ্ছে তার হাফ হবে ও এর সঙ্গে আর এর ডিসটেন্সটা ঠিক ঠিক একদম মানে বেসিক্যালি এভারেজ তাই তো এভারেজটা হ্যাঁ স্যার মানে ও l1 আর ও r1 কে অ্যাড করে 2 দিয়ে ডিভাইডেড করলেই পাবো আমি হচ্ছে ও r1 হ্যাঁ স্যার ঠিক তো তারপর রাইটিং এর ট্রায়াঙ্গেল পাবো সেখান থেকে tan থিটা বের করার পর tan ইনভার্স বের করব That's good. Achha, erpore, how to find theta? If theta n equal to this, then you calculate sine theta n. So, if theta n equal to 30 degree, then what is the value of sine theta? If theta n is 30 degree first time, if theta 1, chalo, theta n nahi bolte, theta 1, If theta 1 equal to 30 degree, then what is the value of sine theta 1? Half. If theta 2 equal to 45 degree, then value of sine theta 2? 1 by root 2. And if the value of theta 3 is 90 degree, then value of sine theta 3? 1, sir. 1. So in this way, we have to calculate the value of sine theta n from the with the help of theta n. At first, we calculate theta n using the formula tan inverse x and l plus x and r by 2 capital D, then sine theta. Then last column, what is lambda? What is lambda? Wavelength.
What is the definition of wavelength? What is the definition? Distance after between two consecutive trough or crest. Trough or crest. Okay. So another language. After one complete rotation or after one complete revolution of the waves. After one complete rotation or revolution of the waves, the required distance is known as wavelength, or the distance between two consecutive crest or trough is known as wavelength. So hum first starting mein hi bole the wavelength of light is very small, aur iska jo unit use karenge either nanometer or angstrom. So in that case, which unit we have to use for the wavelength? Which unit you have to use? Nanometer, sir. Nanometer. So what is the formula of lambda? Right over there in the last column, sin theta by. Bolo, sin theta ka by uska baad kya hai? Small n into capital L. So sin theta का वैल्यू हमको कहाँ से मिलेगा बताओ तो कहाँ से मिलेगा हमको from the previous column. Okay, from the previous column. And what is the value of small n? So the order number. It is depend on the order number. It is depend on the order number. If we have calculated this for the first order, then value of n equal to 1. If the order number is second, the value of n is 2. And when it is calculated for the third order, the value of small n is 3. And what is capital N? Abhi bole iska value. Abhi bataye the 10 to the power 4 nm. Capital N means number of lines per nanometer. What is capital N here? What is capital N? Number of lines per nanometer. So if we used 100 lines per millimeter lines, then what is the value of capital N? 10 to the power 4 nanometer. So in this way, we calculate the wavelength of the given laser source. So aap pehle batao, जो फास्ट ऑब्जर्वेशन के लिए लैम्डा का कितना वैल्यू आएगा बताओ तो. जब हम फास्ट ऑब्जर्वेशन लेंगे तो लैम्डा का कितना सारा वैल्यू आएगा बोलो. अरे तीन वैल्यू आएगा बेटा. थ्री ऑर्डर्स उसके लिए थ्री वैल्यूज. सिमिलरली फॉर द सेकेंड ऑब्जर्वेशन के लिए कितना आएगा लैम्डा बताओ. वहां पर भी थ्री वैल्यू. और थर्ड ऑर्डर के लिए अगेन थ्री सर. थ्री वैल्यू अगेन थ्री. तो टोटल कितना लैम्डा मिलेगा टोटल? नाइन. अब फाइनली सबको एवरेज निकालना है. ये जो नाइन लैम्डा हमको मिलेगा, उस नाइन लैम्डा का हमको एवरेज निकालना पड़ेगा. तो ये एवरेज वैल्यू ही होगा वो लेजर लाइट का एक्चुअल वेवलेंथ. यहां तक क्लियर है? यहां तक क्लियर है कि नहीं है बताओ? क्लियर सर. अच्छा, तो अगर क्लियर है तो तुम लोग को व्हाट्सएप ग्रुप में तो हम भेज दिए, उसका रिलेटेड वीडियो भेजे है, एक भाईवा वाला क्वेश्चन भेजे है और एक मैनुअल भी भेजे है जो तुम लोग का अभी हम स्क्रीन शेयर करके दिखाए है. तो नेक्स्ट डेट मतलब सबसे अच्छा होगा कल या परसों. एक टाइम ले लो, तुम लोगों को ये वाला एग्जाम देना पड़ेगा, ये लेजर लाइट वाला टेस्ट. समझ में आ रहा है? इट इज क्लियर और नॉट? प्लीज रेस्पॉन्स. यस सर.
Sir, only for IT or CSPS, both? CSPS, both. Sir, actually tomorrow we have mechanical lab. In which time? Sir, 3 to 5. So after that? After 5 p.m. That means starting from 7. 7 p.m. Okay. to 7:40. 7 p.m. to 7:40, okay, sir. Okay. So only this practical. So what is the name of that practical? Please, what is the name of that practical? Laser diffraction. To determine the wavelength of the wavelength of the laser using diffraction grating. Using diffraction method. और ये भी बोल रहा है कहां से टेस्ट लेंगे वो भी हम बोल दे रहे हैं जो भाई वाला क्वेश्चन दिया ना तुम लोगों को देख रहे हो ना सिंपल देखो देयर आर आई थिंक 24 क्वेश्चन आर देयर है ना तो ये 24 क्वेश्चन में ही से क्वेश्चन देंगे और ये क्वेश्चन गूगल फॉर्म्स में सेट होगा तुम लोगों को अपना अपना व्हाट्सएप ग्रुप में ओके ना ओके सर और क्वेश्चन पैटर्न भी बोल दे रहा है क्वेश्चन पैटर्न कैसे होगा कॉपी में लिखो क्वेश्चन पैटर्न कैसे होगा 10 मार्क्स का एमसीक्यू लिख लो 10 मार्क्स का आएगा एमसीक्यू अच्छा उसका बाद तुम लोग को मोबाइल में टाइप करना पड़ेगा इधर मोबाइल में नहीं तो लैपटॉप में उसको बोलते हैं लॉन्ग क्वेश्चन और पैराग्राफ टाइप क्वेश्चन ओके ये आएगा दो नंबर का देयर आर टू क्वेश्चन 2 × 2 = 4 ये होगा पैराग्राफ टाइप क्वेश्चन देयर आर टू फोटो अपलोडिंग क्वेश्चन तो फोटो अपलोडिंग का एक मार्क्स होगा 3 और एक मार्क्स होगा 2 जो फोटो अपलोड करना पड़ेगा फोटो अपलोड कैसे करोगे पहले कॉपी में लिखोगे कॉपी में लिखने का बाद उसको फोटो लोगे और फोटो को पीडीएफ बनाओगे जरूर ये बात अच्छा तरह से सुनकर रखो पीडीएफ बनाओगे पीडीएफ बनाने का बाद ये जहां पर हम देंगे गूगल फॉर्म में उसको सबमिट करना है और लास्ट में एक रहेगा एक नंबर क्वेश्चन ओनली 1 मार्क्स 1 वर्ड तो टोटल नंबर इज 20 मार्क्स का क्वेश्चन होगा टाइम्स ओनली 40 मिनट्स का अंदर ये सबमिट करना पड़ेगा 7 to 7:40 इट इज क्लियर प्लीज रेस्पॉन्स सर ये प्रैक्टिकल को लिखना है कहीं कॉपी में लिखने का बाद हम बाद में बोलेंगे पहले कल टेस्ट दो लिखना तो पड़ेगा ही लेकिन कितना बजे टेस्ट होगा सर चल बोलो टाइम कितना बजे टेस्ट 7:40 तक 7:00 से लेके 7:40 तक हां शाम बाद शाम में मेरे लिए भी लेके आना समझ में आ रहा क्लासरूम में भेजेंगे पेपर हम भेजेंगे तुम लोग को व्हाट्सएप ग्रुप में अच्छा और गूगल फॉर्म में भेजेंगे गूगल फॉर्म सर आईटी वाला का भी आप भी लीजिएगा हाँ हम भी ले 7:40 अब बार बार बोल रहा है जो फोटो अपलोडिंग क्वेश्चन है वो कॉपी में लिखोगे एक क्वेश्चन एक फोटो समझ में आ रहा है एक क्वेश्चन का अंदर एक फोटो रहेगा और उस फोटो को पीडीएफ जरूर बनाओगे आइदर पीडीएफ नहीं बनाओगे तो वो उसमें सबमिशन नहीं हो पाएगा सर ए4 शीट पेपर में लिखना है नहीं दे भाई ऑर्डिनरी कॉपी में ठीक है सर ऑर्डिनरी कॉपी में जस्ट उसको लिख के फोटो क्लिक करोगे पीडीएफ बनाओगे तो कितना मार्क्स का क्वेश्चन बोले 20 मार्क्स का 20 सर 20 मार्क्स का कितना टाइम बोले
40 मिनट 40 मिनट सब ज्यादा क्वेश्चन का पैटर्न कैसे बोला बताओ 10 मार्क्स का एमसीक्यू लॉन्ग पैरा 2x2 फोटो अपलोडिंग 3x2 और वन वर्ड 3+2 फोटो अपलोडिंग एक में 3 रहेगा एक में 2 रहेगा और वन वर्ड क्वेश्चन ओके ठीक है सर टोटल 20 और डॉट 7 से स्टार्ट होगा 7 PM हम वो लिंक दे देंगे 7 बजे ओपन करोगे और 7:40 तक सबमिट करना है बाद में ऐसा मत बोलो सर 7:41 हो गया सर हम ट्राई कर रहे थे सर अगर नेटवर्क बिजी रहा तो क्या होगा हाँ बोलो बोलो नेटवर्क बिजी रहेगा ये तो इशू हो ही सकता है लेकिन वो टाइम हो जाएगा तो हम क्या करें बताओ तो ठीक है सर अगर व्हाट्सएप ग्रुप में होगा तो व्हाट्सएप में भेज देंगे उसी टाइम पे अगर अपलोड नहीं हुआ पाए तो ठीक है क्लासरूम में अपलोड होने में टाइम लगता है सर पीपीटी बना के भेजने में क्लासरूम में नहीं बेटा क्लासरूम में नहीं हम गूगल क्लास गूगल फॉर्म बोले गूगल फॉर्म हाँ सर उसी की बात कर उसको अपलोड होने में टाइम लगता थोड़ा ठीक है देखो बहुत छोटा छोटा क्वेश्चन है ना और ये तो बोल लीजिए कहाँ से देंगे सबका ग्रुप में तो दे दिए ना सम इम्पोर्टेंट वाइवा क्वेश्चन बीटेक फर्स्ट ईयर लेजर एक्सपेरिमेंट इसमें से ही टेस्ट होगा इससे एक भी बाहर नहीं होगा ये भी हम बोल रहे हैं ठीक है ना अच्छा और एक बात बताओ ये एक्सपेरिमेंट समझ में आया कि नहीं आया ये पहले बताओ आगे सर आगे ना तो एग्जाम देने का बाद इसको तुम लोग कॉपी में उतारोगे कैसे उतारोगे उसका कॉपी भी हम भेज देंगे जो कैसे कॉपी में लिखोगे कैसे टेबल बनाओगे समझ में आ रहा ना जितना भी प्रैक्टिकल करो अच्छा तरह से करना पड़ेगा अच्छा तरह से नहीं करोगे और उसका भाईवा के लिए अभी से प्रिपरेशन नहीं लोगे तो जो मेन एग्जाम आने वाला है वो एकदम खराब हो जाएगा और तुम लोग का ऐसा कुछ नोटिस मिला है आने के लिए नहीं सर लाइब्रेरी बुक के लिए आ सकता है अच्छा अच्छा ठीक है तो ठीक है तुम लोग घर में रहो सेफ रहो लेकिन अच्छा तरह से प्रिपेयर करो यही हम बोलेंगे और हम तुम लोग आज फर्स्ट टाइम क्लास ले रहे हैं फर्स्ट टाइम तो तुम लोगों को साथ पहले बातचीत करना पड़ेगा उसका बाद एक एक करके समझ में आएगा सर अटेंडेंस कहाँ देना है अटेंडेंस हम ले रहे हैं एक मिनट अच्छा बताओ आईटी का स्टूडेंट पहले सीएसबीएस कंप्लीट कर लेते हैं वो छोटा स्ट्रीम है सीएसबीएस का स्टार्ट कहाँ से होता है वन से ना वन से और एंड 15 सर 19 19 में अच्छा चलो रोल नंबर 1 प्रेजेंट प्रेजेंट सर रोल नंबर 2 प्रेजेंट सर 3 प्रेजेंट सर 4 प्रेजेंट सर 5 रोल नंबर 5 एब्सेंट 6 7 6 एब्सेंट ना 7 आल्सो एब्सेंट 8 absent 9 present sir 9 present what is your name roll number 9 sonu kumar okay roll number 10 roll number 10 absent 11 absent 12 also absent 13 present अरुप कुमार सिंह ओके 14 यस सर प्रेजेंट 15 16 15 एब्सेंट अच्छा रोल नंबर 14 प्रेजेंट ना यस 14 प्रेजेंट 14 प्रेजेंट 15 प्रेजेंट सर 15 प्रेजेंट 16 यस सर 16 17 no 18 present sir 19
अच्छा तुम लोग एक चीज नोटिस किए, देखो तो अभी कितना स्टूडेंट हो गए ये पहले देखो तो, ऑल ऑफ यू प्लीज रेस्ट, तुम लोग अपना अपना मोबाइल चेक करो तो अभी कितना स्टूडेंट हो, 37 36 और 37, लेकिन जब हम क्लास कर रहे थे ये कांस्टेंट 32 से लेकर 34 तक, तो जो जो अभी ज्वाइन किए ना वो सब का अटेंडेंस नहीं मिलेगा। हम लोग तो पहले से थे सर। हाँ हम लोग तो शुरू से ही है। हाँ तुम लोग जो जो है वो सही है, हम तो देख लिए ना कौन कौन लास्ट में ज्वाइन किए, वो सब का हम अटेंडेंस बाद में काट देंगे, ये पहले ही बोल दे रहे। और CSBS तुम लोगों को जाने से पहले लास्ट टाइम बोल रहा है, एनी प्रॉब्लम रिगार्डिंग दिस एक्सपेरिमेंट? नो सर। नो सर। तो कल तुम लोगों को शाम में 7 बजे तक ये एग्जाम देना पड़ेगा, ठीक है ना? क्लियर? ओके सर। क्लियर सर। ठीक ठीक। ओके सर। ओके सो तुम लोग छोड़ सकते हो क्लास। शुभम कुमार चौधरी। यस सर। तुम रेस्पॉन्स किए बीच में थे सर, पूरे क्लास में सर। तुम रेस्पॉन्स क्यों किए पहले बताओ, तुम थे तो कहाँ पर थे, हमको थोड़ी ना दिखाई देगा, तुम पहले बताओ रेस्पॉन्स क्यों नहीं किए थे, कब सर? रीजन जब हम बार बार पूछ रहे थे सर, बोल रहे थे सर, वो कहाँ बोल रहे थे, कहाँ बोल रहे थे तुम सर? बोल रहे 10^4 एक बार बोले थे सर, 10^4 जब आप पूछे थे कि वो मेरा क्लास में इस तरह से चलेगा नहीं, ठीक है ना? नंबर 5 प्रेजेंट सर। स्नेहा की बात तोर, स्नेहा यस सर, रेस्पॉन्स कोताई चिलो है सर, आपने तो कोनो क्वेश्चन आस्क करें नहीं हमके, तो आस्क तो क्योंकि हमके पोते जो ना कंजरी 100 टा चला था कि जिगस कोता बने कि जवाब दीते मारते ना कि हलो रे आज के तुम प्रेजेंट थकबी ना, आज के तर एबसेंट और बेकार कथा बोला। रोल नम्बर 6 प्रेजेंट सर। रोल नम्बर 7 रोल नम्बर 7 रोल नम्बर 8 10 11 प्रेजेंट सर। 12 प्रेजेंट सर। 13 प्रेजेंट सर। 14 प्रेजेंट सर। 15 प्रेजेंट सर। 16 प्रेजेंट सर। 17 कौशिक साधु रोल नंबर 17 18 प्रेजेंट सर। 19 प्रेजेंट सर। 20 21 absent, 22 प्रेजेंट सर। 23 प्रेजेंट। 24 शिल्पा शिल्पा प्रसाद। यस सर। तुम बीच में रेस्पॉन्स क्यों नहीं किए?
सर किए थे सर, आप जब आप पूछे थे तो किए थे कहाँ किए सर, थे आप जब पूछे थे तो किए थे, और बाकी टाइम गायब थे क्यों? हाँ गदक चल रहा है क्या क्लास में? तो यू आर ऑल्सो एबसेंट शिल्पा 24 25 प्रेजेंट सर 26 27 प्रेजेंट सर 28 प्रेजेंट सर 29 प्रेजेंट सर 30 प्रेजेंट सर 31 प्रेजेंट सर 32 IT department, that means IT F1, roll number 1232. तुम लोग कल 7 बजे से लेके टेस्ट दे रहे हो 7:40 तक, it is clear or not? जी सर, yes sir. Yes sir. ओनली 1 to 32, बाकी के लिए जो ग्रुप यहाँ पर है ITF1 सर, तुम लोग ग्रुप ग्रुप का क्या नाम दे रहे भाई? What is the name of that group? Physics 191 ITF1. ओके, इस ग्रुप में हम भेजेंगे सर. हाँ यस सर, ये जो फोटो अपलोडिंग क्वेश्चंस रहेगा, हाँ उसमें क्या अपना नेम रोल नंबर लिखना है क्या? नहीं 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 नहीं, वो तो उसमें ले कुछ नए नंबर नंबर लिखने नहीं है, ठीक है सर, ठीक. लेकिन वो फोटो को PDF जरूर बनाना, ये हम बोल रहे हैं. डायरेक्ट फोटो वो नहीं लेगा, फोटो को PDF बनाओगे तब जाके लेगा, ठीक है सर. मतलब हम क्वेश्चन ऐसे ही सेट किए और 40 मिनट्स हो जाएगा और वो सबमिट नहीं हो पाएगा. 40 मिनट का बाद 1 सेकंड भी क्रॉस हो जाएगा तो वो गायब हो जाएगा, हम बार बार बोल रहे हैं. तो जो करोगे जल्दी करोगे. तो फिर कल लोगों से मुलाकात हो रहा है तुम लोगों को, और हम वही रखते हैं जो तुम लोगों को सबका अच्छा ही टेस्ट होगा. जो 24 हम क्वेश्चन भेजे उसी से अच्छा तरह से प्रिपेयर करोगे, ठीक है ना? ठीक है सर. ओके समझ में आ गया तो? जी सर. ओके चलो ठीक. सर रोल नंबर 7 प्रेजेंट है अपनी. रोल नंबर 7 प्रेजेंट, व्हाट इज योर नेम? उदयन चौधरी. उदयन चौधरी, ओके चलो ठीक. सर 9 प्रेजेंट किए थे ना? 9 प्रेजेंट, ओके हाँ सही है. ठीक है चलो, तुम लोग क्लास लीव करो जल्दी जल्दी. हाँ हैव ए नाइस डे ऑल ऑफ यू. लेकिन अच्छा तरह से प्रिपरेशन करो. थैंक यू सर.